गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू व्हील्सक्राफ्ट। आज है थर्सडे। अभी मैंने वर्कशॉप खोली है और R15 के मैग्नेट कॉइल आ गया। पुराना मैग्नेट कॉइल जिसकी हालत कुछ ऐसी हो गई है। पल्सर 180, इसका इंजन रीबिल्ड करना है। इसकी पूरी वीडियो मैं आज डालता हूँ। ये सेम एक्टिवा, इसका काम अभी स्टार्ट नहीं हुआ है और अंदर कुछ गाड़ियाँ खड़ी हैं। तो गाइस ये है R15 का पुराना मैग्नेट कॉइल। ये पूरी बनाई हुई थी पहले, पता नहीं कैसे। इसमें पिकअप कॉइल भी अलग से ऐड कर दी थी। ये नई मैग्नेट कॉइल, कपलर्स भी पूरे ओरिजिनल। ये रहा इसका पिकअप कॉइल। देखते हैं अब ये लगाने के बाद क्या होता है। थ्रेड लॉकर वगैरह लगा के बुरा भैया इसे पूरा कंप्लीट कर रहे हैं। Let's see, stay tuned. ऑफिस में आज आपका दिन जैसा रोज रहता है, कुछ नया नहीं। वही पुराना। जय बात।